अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लर्न विद मूसा। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमाई शैतान की तरफ से होती है, इसलिए जमाई को जहाँ तक हो सके रोकें। और जब किसी शख्स को जमाई आती है तो शैतान उस पर हंसता है और उसको सुस्ती देता है। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद करता है। इसलिए जब तुम में से कोई शख्स छींके और अल्हम्दुलिल्लाह कहे, हर मुसलमान पर जो उसे सुने हक है कि उसका जवाब यरहमुकल्लाह से दे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आगे शेयर करें, ये भी एक सवाब जारिया है।